हेलो गाइस, मेरा नाम है अरुण, आप देख रहे हैं ऑनलाइन चेस का। और आज मेरे पास है विंग्स ब्रांड की तरफ से आने वाले एक पॉकेट फ्रेंडली प्राइस रेंज के ट्रू वायरलेस ईयरबड्स विंग्स ट्रूपर्स, जिनमें कि IPX4 वाटर रेसिस्टेंट सर्टिफिकेशन, डीप बेस टच कंट्रोल, साथ में 16 आवर्स तक का प्ले टाइम मिल जाता है। तो आज इस वीडियो में करते हैं इसको अनबॉक्स। वैसे मैं ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका हूँ, पिछले कई दिनों से इस्तेमाल भी कर रहा हूँ, फिर भी फटाफट से देख लेंगे क्या मिलता है बॉक्स के अंदर से। साथ में वीडियो के लास्ट में मिलेगा मेरा ओपिनियन, जिस प्राइस में आपको ये मिलते हैं आपके लिए वैल्यू फॉर मनी ट्रू वायरलेस ईयरबड्स टाइप ईयरफोन्स रहेंगे या फिर नहीं। तो गाइस, विंग्स ट्रूपर्स ट्रू वायरलेस ईयरबड्स आते हैं कुछ इस तरह के बॉक्स में। बॉक्स के सामने विंग्स की ब्रांडिंग, मॉडल नेम, साथ में नीचे की तरफ दिया हुआ है ट्रू वायरलेस ईयरबड्स विद टच कंट्रोल्स। बाकी बॉक्स काफी सिंपल सा है। इस तरफ जाएंगे तो यहाँ पर कुछ की फीचर्स बताए गए हैं। बाकी बॉक्स से पीछे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर दिया हुआ है मॉडल नेम, कलर वेरिएंट की डिटेल, मैन्युफैक्चर्ड बाय ग्रेडेल, इंपोर्टेड मार्केटेड बाय ग्रेडेल। साथ में यहाँ पर दिया हुआ है MRP जो है 4999 मतलब कि 5000 रुपए, लेकिन आपको ये मिल जाते हैं 1999 मतलब कि 2000 रुपए के रेगुलर प्राइस में Amazon.in से। कभी कभार लाइटनिंग डील में इससे भी कम प्राइस में मिल सकते हैं, तो बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जहां से डायरेक्टली जाकर आप चेक कर सकते हैं अभी के लिए क्या प्राइस है और डायरेक्टली बाय भी कर सकते हैं। अब फटाफट से कर लेते हैं इसको अनबॉक्स। तो यहाँ पर बॉक्स के अंदर से सबसे पहले मिल जाती है एक माइक्रो USB चार्जिंग केबल। नेक्स्ट में मिलते हैं कुछ एक्स्ट्रा पेयर ऑफ सॉफ्ट ईयर टिप्स जो स्मॉल और लार्ज साइज में है। नेक्स्ट मिल जाती है एक यूजर मैनुअल जहां पर की बेसिक सारी डिटेल्स बताए हुए हैं, साथ में मल्टी फंक्शंस वगैरह को कैसे टच कंट्रोल्स के जरिए इस्तेमाल कर सकते हैं, तो चाहे तो इसको जरूर से एक बार पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट में मिल जाता है मेन चार्जिंग केस, जिसके अंदर ईयरबड्स भी रखे हुए मिलते हैं। विंग्स की ब्रांडिंग टॉप पर दी हुई है, थोड़ा सा ग्लॉसी और मैट फिनिश में आता है, पूरा का पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है। इस तरफ नोटिफिकेशन LEDs दी हुई है जिसके जरिए बैटरी के लेवल्स पता चल जाएंगे। नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर मॉडल नेम, साथ में इनपुट चार्जिंग वोल्टेज जो है 5 वोल्ट दिया हुआ है, साथ में बैटरी कैपेसिटी दी हुई है जो मिलती है आपको चार्जिंग केस के अंदर 300 mAh। और इसको चार्ज करने के लिए इस तरफ जाएंगे तो यहाँ पर दिया गया है एक माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट। बाकी बैटरी को चार्ज करने की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे बैटरी के लेवल्स कुछ इस तरीके से दिखते हैं। चार्ज होते समय नोटिफिकेशन LED ब्लिंक करती है, जब फुल चार्ज हो जाती है तो ये कंटिन्यूस हो जाते हैं। और केस को ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से, तो ट्रू वायरलेस ईयरबड्स रखे हुए मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर इनका जो डिज़ाइन है फर्स्ट लुक में ही आप देख पा रहे होंगे, एकदम छोटे से नहीं है, थोड़ा सा लंबे से हैं, जैसे कि आपको एप्पल एयरपॉड्स देखने को मिलते हैं या फिर रियलमी बड्स एयर। इनके अंदर गोल्ड प्लेटेड चार्जिंग पॉइंट्स दिए हुए हैं, जिनके जरिए जब आप इनको रखते हैं तो चार्ज होना स्टार्ट हो जाते हैं। अभी के लिए स्टार्ट नहीं हो रहे हैं बिकॉज यहाँ पर एक छोटी सी फिल्म लगी हुई है, तो इसको हटा देंगे। तो फर्स्ट टाइम आपको भी ध्यान में रखना है, जब आप इनको निकालेंगे तो यहाँ पर जो प्रोटेक्टिव फिल्म है इसको हटाना है और फिर चार्ज होना स्टार्ट हो जाते हैं कुछ इस तरीके से। ग्रीन नोटिफिकेशन LED यहाँ पर भी दी हुई है, साथ में यहाँ पर हल्का सा मैग्नेट भी दिया हुआ है इस केस के अंदर, तो जो ईयरबड्स हैं कहीं भी भीड़ भाड़ में आप निकालते हैं तो बाई चांस वाले केस में गिरने वाले नहीं है। नेक्स्ट बात करें इनके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो जो ईयरबड्स हैं प्लास्टिक के बने हुए हैं, दिखने में थोड़ा से स्टाइलिश से डिजाइन में आते हैं। बाकी यहाँ पर ब्लू और ब्लैक कलर में मिलते हैं। अभी के लिए यहाँ पर मेरे पास ब्लू कलर वाला वेरिएंट। विंग्स की ब्रांडिंग यहाँ पर दी हुई है, नोटिफिकेशन LED भी यहाँ पर दिख जाती है। बाकी ईयरबड्स के अंदर की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर गोल्ड प्लेटेड चार्जिंग कनेक्टर्स भी दिख जाते हैं। माइक भी कहीं भी छुपा हुआ है, पता ही नहीं चलता कहाँ पर है, लेकिन कॉल्स पर बात कर सकते हैं ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के जरिए। बाकी यहाँ पर जो डिज़ाइन है आप देख पा रहे होंगे, एंगल्ड फिट डिज़ाइन है, जिसकी वजह से कानों में काफ़ी अच्छे से फिट हो जाते हैं। लगातार 2-3 घंटे भी आप इस्तेमाल करेंगे तब भी कोई कानों में पेन वेन की दिक्कत महसूस नहीं होती है। साथ में इनके एंगल फिट डिज़ाइन की वजह से आप वर्कआउट, रनिंग, जॉगिंग वगैरह के दौरान भी ज़रूर से इस्तेमाल कर सकते हैं, कानों से जल्दी से निकलते नहीं है। इसके अलावा एक और अच्छी बात यह है, विंग्स ट्रूपर्स ट्रू वायरलेस ईयरबड्स आते हैं IPX4 वाटर रेसिस्टेंट सर्टिफिकेशन के साथ में, जिससे कि थोड़े बहुत पानी वानी स्वेट वगैरह से भी कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। नेक्स्ट बात करें ब्लूटूथ कनेक्शन की, तो यहाँ पर ब्लूटूथ का वर्जन मिलता है 5.0, तो केस के अंदर से बाहर निकालेंगे तो डायरेक्टली डिस्कवरेबल मोड में चले जाते हैं। व्हाइट और ग्रीन कलर की जो LED है वो ब्लिंक करती है, और फिर बेसिक से स्टेप्स को फॉलो करके किसी भी एंड्रॉइड या फिर iOS स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। कनेक्ट होते ही बैटरी परसेंटेज भी दिख जाता है, और नेक्स्ट टाइम से जैसे ही आप केस के अंदर से बाहर निकालेंगे, ब्लूटूथ ऑन करेंगे तो ऑटोमेटिकली ही कनेक्ट हो जाते हैं। बाकी कनेक्शन वगैरह का जो प्रोसेस है वो काफी ज्यादा स्मूथ है। सिंगल ईयरबड अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कॉलिंग वगैरह के लिए सिंगल ईयरबड भी इंडिविजुअली इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी ईयरबड्स के ऊपर कोई भी बटन वगैरह नहीं दिया गया है, बिकॉज ये आते हैं टच कंट्रोल्स के साथ में, और टच कंट्रोल्स काफी ज्यादा रेस्पॉन्सिव है। साथ में आप इसके जरिए मल्टी फंक्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे किसी भी ट्रैक को प्ले पॉज कर सकते हैं सिंगल बार टैप करके लेफ्ट या राइट किसी भी ईयरबड पर, और ट्रैक को नेक्स्ट करने के लिए 2 बार टैप करना है राइट ईयरबड पर, और प्रीवियस करना है तो लेफ्ट ईयरबड पर 2 बार टैप करना पड़ेगा। इसके अलावा राइट ईयरबड को टैप एंड होल्ड करेंगे तो आप वॉल्यूम इंक्रीज कर पाएंगे, और लेफ्ट ईयरबड को टैप एंड होल्ड करेंगे तो वॉल्यूम डिक्रीज मतलब कि कम भी कर सकते हैं।
बाकी मेन स्क्रीन पर है, मतलब कि म्यूजिक इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। 2 बार टैप करेंगे तो लास्ट डायल नंबर को आप रीडायल कर पाएंगे। इसके अलावा टैप करेंगे तो आप कॉल एंड भी कर सकते हैं। टैप एंड होल्ड करेंगे, किसी का कॉल आ रहा है तो कॉल रिजेक्ट भी कर सकते हैं। और लेफ्ट ईयरबड पर 3 बार टैप करके आप गूगल असिस्टेंट का भी इस्तेमाल कर पाएंगे। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो ईयरबड्स के अंदर मिलती है 45 mAh की बैटरी, जिसके जरिए आपको लगातार इस्तेमाल करेंगे तो 4 आवर्स तक का म्यूजिक प्ले टाइम मिल जाएगा। बाकी इनको आप केस के जरिए टोटल 3 बार चार्ज कर सकते हैं, बिकॉज 300 mAh की बैटरी मिलती है केस के अंदर। मतलब कि टोटल आपको 16 आवर्स तक का प्ले टाइम मिल जाएगा चार्जिंग केस के साथ में इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के जरिए। बाकी आपकी यूसेज पर डिपेंड करता है, फुल वॉल्यूम पर भी इस्तेमाल करेंगे तब भी 12 घंटे के अप्रोक्स तो बड़े आराम से आपको प्ले टाइम मिल जाएगा, जो कि मैं बोलूंगा काफी डिसेंट है। नेक्स्ट बात करें इनके साउंड आउटपुट के बारे में, तो मैं चाहूंगा आप थोड़ा सा एक्सपीरियंस कर लीजिएगा इन ईयरबड्स के थ्रू मिलने वाले साउंड आउटपुट को। बाकी बात करते हैं थोड़ी देर बाद। फाइनली मैं बात करूं ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के साउंड आउटपुट के बारे में अपने ओपिनियन की, तो जब भी आप कोई मूवी ट्रेलर या फिर कोई सॉन्ग वगैरह सुन रहे हैं इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के थ्रू, तो वहां पर जो वोकल साथ में अलग अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट्स के साउंड सुनने को मिलते हैं, काफी अच्छे सुनने को मिल जाते हैं। अप टू 80-90% वॉल्यूम, 100% वॉल्यूम पर बेस काफी ज्यादा है, मतलब कि जैसा कि बॉक्स के ऊपर दिया हुआ है डीप बेस, तो यहाँ पर वास्तव में काफी अच्छी क्वालिटी का डीप बेस मिल जाता है इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के जरिए। और 100% वॉल्यूम पर भी बेस की क्वालिटी मैं बोलूंगा काफी ज्यादा अच्छी है। साउंड इफेक्ट भी आपको मिल जाता है इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के अंदर, लेकिन जो वोकल्स और इंस्ट्रूमेंट्स के साउंड साथ में ट्रेबल भी है, बेस की वजह से थोड़ा सा दब जाता है। अगर आप 100% वॉल्यूम पर इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स का इस्तेमाल करेंगे, 80-90% की वॉल्यूम पर मैं बोलूंगा काफी वेल बैलेंस साउंड आउटपुट है। बेस में बोलूंगा काफी ज्यादा मुझे पसंद आया इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स का। और अगर आपको भी बेस ज्यादा चाहिए होता है तो ये ट्रू वायरलेस ईयरबड्स आपको भी काफी ज्यादा पसंद आने वाले हैं। साथ में इनका जो डिजाइन है, साथ में रबर के ईयर टिप्स दिए गए हैं जो कि कंफर्टेबल रहते हैं, साथ में इसकी वजह से बैकग्राउंड का भी काफी ज्यादा नॉइस कट हो जाता है। सो ओवरऑल मैं तो यही बोलूंगा एक काफी अच्छी क्वालिटी का वेल बैलेंस साउंड आउटपुट मिल जाता है इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के जरिए। भाई कॉलिंग की बात करूं तो यहाँ पर ट्रू वायरलेस ईयरबड्स जितने भी पॉकेट फ्रेंडली प्राइस में आते हैं तो थोड़ी सी आपको दिक्कत आती है उनमें कॉलिंग पर बात करने में, बिकॉज माइक जो है वो थोड़ा सा दूर रहता है आपके मुंह से जब आप बात करते हैं। लेकिन इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स का जब मैंने इस्तेमाल किया तो मुझे यहाँ पर कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं लगी कॉलिंग के अंदर। बड़े आराम से जैसे कि आप फोन पे बात करते हैं उसी तरीके से इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के जरिए भी बात कर पाएंगे कॉल्स पर। और अब मैं बात करूं अपने ओपिनियन की इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स के बारे में, तो मुझे हो चुका है करीब 1 वीक से ज्यादा इनको इस्तेमाल करते हुए, और पिछले ट्रिप पर भी मैं इनको साथ लेकर गया था जो कि करीब 3 दिन का था। और पूरे 3 दिन में मैंने इनको बीच बीच में काफी ज्यादा इस्तेमाल किया, कॉलिंग वगैरह के लिए, म्यूजिक के लिए काफी अच्छे से काम करते हैं। टच कंट्रोल्स वगैरह भी काफी बढ़िया है, बैटरी बैकअप भी काफी डिसेंट सा मिल गया। एक बार भी मुझे पूरे ट्रिप पर इनको चार्ज नहीं करना पड़ा। बाकी ओवरऑल जो साउंड आउटपुट है वो भी काफी ज्यादा पसंद आया, साथ में बेस तो काफी अच्छी क्वालिटी का है। वैसे मैं पहले ये वाले यूज कर रहा था रियलमी बड्स एयर, जो कि एप्पल ईयरबड्स की तरह दिखते हैं, और इनके कंपैरिजन में इसका जो बेस है वो काफी बढ़िया मैं बोलूंगा। और प्राइस की बात करें तो इसके जस्ट हाफ प्राइस में आपको मतलब कि करीब 2000 रुपए के आसपास ये मिल जाते हैं। इस प्राइस के हिसाब से मैं बोलूंगा जरूर से आप इन ट्रू वायरलेस ईयरबड्स को कंसीडर कर सकते हैं। मेरी तरफ से एक पिक है। एक बार जरूर बोलना चाहूंगा, गेमिंग वगैरह के लिए जिन लोग को चाहिए तो गेमिंग में ओवरऑल साउंड आउटपुट तो काफी बढ़िया सुनने को मिल जाता है, लेकिन ऑडियो डिले रहता है, तो गेमिंग के लिए ठीक ठाक है। बाकी म्यूजिक कॉलिंग वगैरह के लिए तो काफी बढ़िया है। बाय करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने बेस्ट बाय लिंक दे दिए हैं, जहां से डायरेक्टली जाकर आप चेक कर सकते हैं अभी के लिए क्या प्राइस है, और डायरेक्टली बाय भी कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करके जाइएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, बिकॉज ऐसे ही काफी सारे वीडियोस काफी ज्यादा फ्रिक्वेंटली अपने इसी चैनल पर लेकर आता रहता हूं। तो नेक्स्ट टाइम कोई भी लेटेस्ट वीडियो आएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आपका कोई और सवाल है, सुझाव हो तो नीचे कमेंट में जाके जरूर बताइएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।